Yeah, I'll reach there in 5 minutes. भैया जी कितना हुआ? 70 रुपए। 70? कितना? 70 रुपीज मैडम। एक काम कीजिए मैडम, 20 रुपीज और दीजिए। ओके। ये लीजिए आपके 50 रुपीज। ठीक है, थैंक यू। पहले उन्हें 100 दिए, फिर उन्होंने 20 मांगे और अरे देखो, इस गवार को इतना सा मैथ भी नहीं आता। जाओ।